वाह! अरे यार देखो दोस्तों ये सब क्या है। वो इधर देखो इतने सारे गड्डी यहाँ पे लटक रहा है। वो नो कहाँ से आएगा ये। वो देखो स्पाइडरमैन कैसे लटक रहा है। इधर देखो एक और स्पाइडरमैन। अरे हेलीकॉप्टर। वो नो इतना कुछ यहाँ क्या कर। हे ये क्या है। देखो ये तो एक पिस्तौल है। वाओ ये तो एक पुलिस पिस्तौल है। तो मैं नीचे रख देता हूँ। और इधर देखो स्पाइडरमैन। यार मैं एक एक करके लूंगा तो ये गिर जाएगा। तो मैं ओ ये देखो मोटर बाइक। वाह मैं आराम से एक एक करके निकालूंगा। तो ये मोटर बाइक निकाल लिया तो नीचे रखता हूँ। और इधर देखो ये तो एक एयरप्लेन है। ओ इसको मैं क्या निकल सकता हूँ। ओ यार बहुत मुश्किल है इसको निकालना। तो मैं ट्राई करता हूँ। ये निकल जाओ निकल जाओ। ओ यस निकल गया। देखो एयरप्लेन। ओ नो बहुत ही सुंदर एक एयरप्लेन है। एयरबस। और इधर देखो ये स्पाइडरमैन है और ये फैन है। ये देखो एक गड्डी है। वाह ये तो एक टैंकर टैंक ट्रक। ये और ये देखो ये तो एक मोटर बाइक है। चलो इसको बाहर निकाल लिया। देखो वो इसका व्हील का क्या हुआ। ओ यार इसका व्हील तो टूट गया। चलो देखो कितना औसम है ये मोटर बाइक। और इधर देखो ये तो एक बास है। चलो बास को निकालते हैं। आराम से निकालेंगे तो कुछ भी नहीं गिरेगा। तो आराम से निकाल लेते हैं इसको। ये देखो निकाल लिया पुलिस बस। वाह 4 व्हीलर पुलिस बस बहुत ही सुंदर। चलो नीचे आ जाओ। और अब क्या लूं। ये वाला स्पाइडरमैन के मैं निकालूंगा। कैसे निकालूंगा यार बहुत मुश्किल है इससे निकालना। ओ यस देखो स्पाइडरमैन को निकाल लिया। ओ स्पाइडरमैन तुमको मैंने रेस्क्यू कर दिया। वाह खुश हो जाओ। वो चलो नीचे जाओ। और ये देखो ये क्या है। वाह ये तो एक सीआईडी कार। वाह सीआईडी देखो दोस्तों सीआईडी वाला गड्डी। वाह और ये देखो ये क्या स्ट्रॉबेरी। और ऊपर देखो गड्डी। वाह ये तो पुलिस गड्डी है। तो चलो पुलिस गड्डी को निकाल लिया। वो वेरी नाइस पुलिस कार। वाह बहुत बढ़िया। चलो नीचे जाओ। और ये देखो वो एक और गड्डी। ये तो हैमर कार। वाह देखो यार इसको कहते हैं हैमर कार। वो नाइस नीचे रख देते हैं। और वो देखो ये तो एक फाइटर जेट इधर लटक रहा है। वाह यूएस फाइटर जेट। चलो उड़ो शुई। और ये देखो एक बहुत ही बड़ा गड्डी है। बड़े बड़े व्हील का गड्डी। चलो इसको भी निकाल लेते। ये निकाल लिया। देखो पुलिस स्पीड कार। वाओ बड़े बड़े व्हील्स है इसमें और बहुत ही कलरफुल है। एक पुलिस वाला गड्डी। चलो तुम नीचे जाओ। वो देखो और इधर देखो ये एक कार है छोटा लेकिन इसका कमाल देखोगे। ये देखो इसका कमाल। मैं इसको इधर प्रेस करूंगा तो ये क्या बन जाएगा। देखो ओ देखो ट्रांसफॉर्मर रोबोट बन गया। वाह ये गड्डी रोबोट बन गया। चलो फिर से इसको गड्डी बना देते हैं। ये देखो गड्डी बन गया। वाह नाइस। अब मैं ऊपर से इसको ले लेता हूँ। देखो ये वाला स्पाइडरमैन भाई साहब को मैं इधर से रेस्क्यू कर लेता हूँ। बहुत मुश्किल है इसको रेस्क्यू करना फिर भी मैं कर दूंगा। ओ यस इसको निकाल लिया। वाह स्पाइडरमैन तुमको रेस्क्यू कर दिया। चलो और इधर देखो ये क्या है। वाह स्ट्रॉबेरी है स्ट्रॉबेरी। चलो इसको भी निकाल लिया। यस वाह स्ट्रॉबेरी। चलो उधर जाओ। और ये देखो ये क्या है। ओ नो देखो आइसक्रीम वैन। वाह आइसक्रीम शॉप वैन। चलो उधर जाओ।
और ये देखो, ये तो एक डोरेमोन बस, वाह, डोरेमोन बस, वाह, टर्मिनेटर डोरेमोन डबल डेकर बस है। चलो नीचे चले जाओ, और ये देखो, ये वाला गड्डी, मोटर बाइक को देखो। चलो मोटर बाइक निकलो। अरे यार अटक गई, यस, इसको भी निकल लिया। देखो कितना सुंदर स्पीड रेसिंग मोटर बाइक, वो वाह, कलरफुल है। चलो इसको उधर रख दे है, और अब मैं ये छोटा वाला गड्डी को निकल लेता हूँ। ये देखो, डंपर डंप ट्रक को निकल लिया, और कितना सुंदर है। चलो नीचे जाओ, और ऊपर देखो ये क्या है, वाह, बाइसाइकिल। चलो चलो, यस, बाइसाइकिल निकाल लिया। देखो कितना बढ़िया है ये बाइसाइकिल, वाह। अभी मैं ऊपर से ये ले लेता हूँ। देखो, वो ये तो एक हाई स्पीड मोटर बाइक, वाह। चलो उधर जाओ, और ये देखो इधर क्या है, वो ये तो एक क्रेन है। चलो क्रेन निकाल लेते हैं यहां से। देखो क्रेन निकल लिया, हाई पावर्ड क्रेन, वाह, क्रेन ट्रक निकल लिया। चलो उधर जाओ। अब इधर से देखो, ये तो AK-47 असॉल्ट राइफल है। चलो इसको बाहर करते हैं। ये देखो, इसको बाहर कर दिया। ओ यस, AK-47 असॉल्ट राइफल बाहर कर दिया, वाह, नाइस। और ये देखो, ये क्या है, वाह, ये तो एक मिक्सर ट्रक है। चलो मिक्सर ट्रक को निकाल लेते हैं। ये देखो, बहुत ही क्यूट एक मिक्सर ट्रक, वो देखो नीचे सब कुछ रख दिया। अब ऊपर सिर्फ 3 है। ये देखो रोड स्वीपर ऊपर है। चलो रोड स्वीपर को निकाल लेते हैं। वाह, अरे यार निकल नहीं रहा है, अटक गया, फंस गया, फंस गया। चलो बाहर आओ। ये व्हील तो पूरी फंस गया यार, इसको कैसे यहाँ से निकाल दूं मैं। ये देखो, वाह, रोड स्वीपर ट्रक, वाह, बहुत ही बढ़िया ये रोड स्वीपर ट्रक है। दोस्तों हमारे रोड पे जो मैला होता है ना, रेत होता है, वो सारे मैला रेत ये उठा लेता है। देखो, वाह, रोड स्वीपर है। चलो उधर जाओ, और इधर देखो ये क्या है, ये तो एक बहुत ही फनी फ्रॉग टॉय लगता है मुझे यार। ये तो एक फ्रॉग है। चलो इसको निकालते हैं। ये देखो, इसको निकाल लिया, वाह, वेरी फनी फ्रॉग टॉय, वो नो, नाइस। ये देखो फ्रॉग टॉय। चलो इसको उधर रखते हैं, और इधर देखो हेलीकॉप्टर। अरे इसको कैसे निकालेंगे हम, हेलीकॉप्टर, ओ हेलीकॉप्टर को बाहर करो यार, नहीं हो रहा यार ये। देखो हेलीकॉप्टर को आसान नहीं था यार, रेस्क्यू कर लिया। चलो हेलीकॉप्टर चला गया, और ये देखो इधर कितना कुछ मैंने निकाल लिया, वो